हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल रिपेयरिंग सॉल्यूशंस पर। तो आज मैं रिपेयर करने वाला हूं सोनी का ये म्यूज़िक सिस्टम, जिसका मॉडल नंबर है शेक 6D। देखिए मॉडल यहाँ भी दिख जाएगा। ये देखिए शेक 6D। तो इसमें प्रॉब्लम आ रही है कि इसको जब हम ऑन करते हैं तो इसके अंदर कुछ टाइम बाद वो ऑन कर देते हैं कॉल। तो ऑन करेंगे, देखिए ये हमने ऑन किया। और ये देखिए इसको हम स्टैंड बाय से भी ऑन नहीं करते हैं, उससे पहले ये प्रोटेक्ट E05 आ जाता है एरर। तो इसी को हम चेक करेंगे कहाँ से हमारा ये फॉल्ट निकलेगा। तो यहाँ देखिए इसकी डाटा शीट में जो है, अगर हमारा E01 आता है तो एम्पलीफायर के सेक्शन में प्रॉब्लम होती है, और E0 होता है तो हमारा पावर सेक्शन में प्रॉब्लम होता है। E04 होता है तो हमारा स्पीकर का प्रॉब्लम होता है। E05 होता है तो हमारा टेम्परेचर का सेंसर होता है, वहाँ से कुछ फॉल्ट होता है। और E6 का आता है तो हमारा फैन डिटेक्शन का प्रॉब्लम है। ठीक है, ये देखिए यहाँ और क्लियर दिखाया गया है। E01 फॉल्ट है, E01 का एरर है, तो MOCP आ रहा है। द ओवर करंट कंडीशन टू MOSFET occurs by defect of MOSFET और डिफेक्ट ऑफ PS आउटपुट लाइन। ठीक है, हमारा E02 है 3 है, पावर सप्लाई का प्रॉब्लम है। डिफेक्ट ऑफ पावर सप्लाई सर्किट है, और टू एम एम जो सप्लाई से हमारा एम को जा रहा है करंट, वहाँ पर फॉल्ट हो सकता है। और हमारा E04 है डीसी डिटेक्ट। जब हमारा स्पीकर्स पर डीसी डिटेक्ट होता है, स्पीकर्स पर वोल्टेज आती है, तो हमारा E04 फॉल्ट होता है। अब देखिए E05 थर्मिस्टर, जो हमारा टेम्परेचर सेंसर होता है, उसके लिए कह रहे हैं अनयूजुअल हेल्प हीट अप ऑफ मॉसफेट बाय इम्प्रॉपर असेंबली ऑफ हीट सिंक डिस्ट्रक्शन ऑफ मॉसफेट ETC। तो ये हमारा ये चीज़ें हो सकता है फॉल्ट इसमें। ठीक है, E06 में फ़ैन ब्लॉक होता है, ये फ़ैन ख़राब होता है, हमारा फ़ैन नहीं चल रहा, अच्छा फ़ैन जाम होता है, उस कंडीशन में ये फॉल्ट होता है E06 का। डिफेक्ट ऑफ डीसी फैन एंड डीसी फैन ड्राइवर सर्किट, मतलब कि जो उसका फ़ैन का ड्राइवर है, सेक्शन है, सर्किट है, वहाँ से भी फॉल्ट हो सकता है। फ़ैन ख़राब भी हो सकता है, फ़ैन ब्लॉक भी हो सकता है, जाम हो सकता है, मतलब कुछ भी हो सकता है। तो हम इसको देखेंगे, हमारा फॉल्ट इस टाइम E05 का है, थर्मिस्टर का। तो ये कह रहे हैं कि हमारा मॉसफेट शॉर्ट हो सकता है, मॉसफेट पे कोई हीट सिंक ढंग से क्लियर ना लगी हो, या उस पर मॉइस्चर वगैरह हो, तो उसको हम सबसे पहले क्लीन कर लेंगे। तो इस हीट सिंक को निकालेंगे, पहले निकाल के उसको ढंग से क्लीन कर लेंगे। नीचे कोई कार्बन वगैरह ना हो, उसको ढंग से क्लीन कर लेंगे। ये जो हमारा सेक्शन है, इसको भी हमें अच्छे से क्लीन कर लेना है। ठीक है, ये वाला। तो मैंने ये सब करके रखा था, क्लीन करके रखा हुआ है। इसके नीचे भी क्लीन करके रख दिया, और मॉसफेट भी चेक कर लिए, कोई हमारा शॉर्ट नहीं था। तो अब इसको आगे हम फॉल्ट देखते हैं। तो अब जो हमारा हमें से देखना है कि ये हमारा जो सेंसर का कनेक्शन है, ये हमारा जा कहाँ रहा है मेन आईसी पे। तो अभी दिखाता हूँ मैं। तो यहाँ देखिए, ये मेन आईसी जो है, इसकी IC100, इसकी 70 नंबर पिन पे हमारा जो है टेम्परेचर सेंसर का यहाँ पर सिग्नल या वोल्टेज यहाँ पर शो होनी चाहिए 70 नंबर पिन पे। तो वो एक बार चेक करता हूँ मैं। ये हमारी वाली आईसी है, IC100। देखिए ये IC100 लिखा हुआ है। तो इसकी जो 70 नंबर पिन है, वो हमारी यहाँ पर आती है। ये 75 पिन है। ठीक है, यहाँ से हम उल्टा काउंट कर लेंगे, तो ये हमारी पिन जो है यहाँ पर आ रही है। ठीक है, मैं यहाँ पर वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ ऊपर। तो यहाँ देखिए कोई वोल्टेज नहीं आ रही है यहाँ पर, जबकि 3.3 वोल्ट होना चाहिए। एक बार मैं रीस्टार्ट करके दिखा देता हूँ। एक बार इसको, सिस्टम को बंद कर दिया।
बंद करके हम इसको रिस्टार्ट करेंगे। ये देखिए, और यहाँ पर देखिए सप्लाई, ये देखिए कोई सप्लाई नहीं आई है। तो अब इसको देखते हैं हम, इस पिन पे सप्लाई क्यों नहीं आ रही है और कहाँ से ये पिन हमारी कहाँ से कहाँ कनेक्ट होकर आ रही है। ठीक है, ये हमारा 70 नंबर पिन पे हमारा ये सिग्नल आना चाहिए। तो यहाँ देखिए, ये 70 नंबर पिन से जो हमारी जा रही है Q1030 और Q1031 जो ट्रांजिस्टर है, इससे मिलके यहाँ पर ये टेम्परेचर सेंसर पर ये ट्रांजिस्टर जा रहे हैं। तो हम पहले इन ट्रांजिस्टरों को चेक करते हैं। तो Q1030 है, इसको पहले चेक करता हूँ मैं। Q1030 हमारा लगा किधर है। ये देखिए, ये लगा हुआ है मॉसफेट हीट सिंक की तरफ, और यहाँ रेगुलेटर लगे हुए हैं इसके पीछे, यहाँ पर लगा हुआ है। बंद कर लेता हूँ एक बार। ये देखिए, ये यहाँ लगा हुआ है, बोर्ड में दिखाता हूँ। ये देखिए हीट सिंक है, हीट सिंक के पास ये रेजिस्टेंस आईसियाँ लगी हुई हैं, और फिर ये रेगुलेटर है, और यहाँ रेगुलेटर है इसके पीछे यहाँ पर। ये देखिए यहाँ ट्रांजिस्टर होना चाहिए, यहाँ पर ट्रांजिस्टर ही नहीं है। देखिए, ये देखिए यहाँ पर हमारा ट्रांजिस्टर ही नहीं है। ये Q1030 ट्रांजिस्टर है, यहाँ पर होना चाहिए एक ट्रांजिस्टर, जो कि हमारा ट्रांजिस्टर ही नहीं है यहाँ पर। हो सकता है इसी की वजह से हमारा वोल्टेज ना आ रही हो और प्रोटेक्शन ये शो कर रहा हो। तो अब इसका एक बार ट्रांजिस्टर का नंबर देख लेते हैं। नंबर क्या है इसका, ये देखिए ट्रांजिस्टर का ये नंबर है, और थर्मिस्टर स्विच का देखिए आ रहा है ना, लिखा हुआ आ रहा है। तो फ्रेंड्स, हमने ये ट्रांजिस्टर तो हमने इधर पता करा, कहीं पर भी नहीं मिल रहा है वाला ट्रांजिस्टर, ना ऑनलाइन भी नहीं कहीं पता चल रहा है। तो मैं इसकी जगह लगाने वाला हूँ, लगा के देखने वाला हूँ A1015, क्योंकि सेम ट्रांजिस्टर है, PNP ये भी है और PNP 1015 भी है। देखिए ये वाला है मेरे पास। ये ट्रांजिस्टर लगा के देखने वाला हूँ मैं इसमें। ठीक है, तो चलिए पहले मैं इसको फिट कर लेता हूँ, फिर देखते हैं इसको। ट्रांजिस्टर लगा दिया है, देखिए 10 देख रहे हैं, ये हमने ऊपर से ही लगा दिया है इसे। ठीक है, इस तरह से लगेगा ये। तो अब इसको हम एक बार यहाँ पर वोल्टेज चेक करते हैं, जो हमारी 70 नंबर पिन पर वोल्टेज नहीं आ रही थी यहाँ पर 3.3 वोल्ट। तो एक बार इसको चला के देखते हैं। तो इसे एक बार ऑन कर लेता हूँ मैं, ये हमने ऑन कर लिया है। देखिए यहाँ वोल्टेज आ गई है हमारी, ये 70 नंबर पिन की पिन है, और यहाँ देखिए हमारी 3.9 वोल्ट आ रही है। और यहाँ देखिए हमारा E05 का प्रोटेक्शन इस टाइम नहीं आया, ये हमने स्टार्टिंग किया था, स्टार्टिंग करते ही आ गया था वो कुछ देर में। तो इसको स्टैंड बाई से रिड्यूस करते एक बार। देखिए स्टैंड बाई से भी ऑन हो गया है, वॉल्यूम माइनस प्लस हो रहा है। ठीक है, देखिए चालू तो हो गया है ये। चालू होने के बाद इसमें डिस्टरबेंस की साउंड आई बहुत तगड़ी वाली। तो इसको एक बार चेक कर लेता हूँ मैं कहाँ से आई है। बहुत तगड़ा डिस्टॉर्शन हुआ था, जिसकी वजह से हमारा आईसी भी उड़ सकती थी, इसलिए मैंने इसको ऑफ कर दिया है। तो अब इसको एक बार चेक कर लेता हूँ मैं कहाँ से वो फॉल्ट हुआ था। प्रोटेक्शन का तो हमारा फॉल्ट निकल गया है, इस टेंशन से इसको लगाने के बाद हमारा प्रोटेक्शन का फॉल्ट क्लियर हो गया है। अब हमारा साउंड ऑफ प्रॉब्लम रह गया है।
तो उसको चेक करता हूँ, इन किसी आईसी में से ये फॉल्ट हो सकता है। ये आईसी किसी ने पहले ही छेड़ रखी है, यहाँ देखिए ये वाली आईसी मैंने इसको रिसोल्ड किया था दोबारा ढंग से, इसको शॉर्ट की हुई थी 2 पिन है। अब मैं एक बार चेक करता हूँ कहाँ से फॉल्ट आया ये वाला। तो फ्रेंड्स, हमारा जो फॉल्ट है ये सिर्फ राइट चैनल में आ रहा है, इसके लेफ्ट साइड में सही आ रहा है। वो भी हमने इसका फॉल्ट निकाल के इसको राइट चैनल वाले सिग्नल को हमने रिमूव किया है, जिसकी वजह से ये सिस्टम चल पाया है। अभी चल रहा है लेकिन लेफ्ट में साउंड आ रही है सिर्फ, देखिए। तो देखिए फॉल्ट कैसे हमें क्लियर हुआ है। इसकी जो ये आईसी है देखिए, ये वाली IC 1005, ये हमारी राइट चैनल की है। तो इसकी जो 3 नंबर पिन पे हमारा ऑडियो सिग्नल आता है, जो कि इस आईसी से आता है, ठीक है। इस आईसी की 3 नंबर पिन पे बिना कुछ चलाए, बिना कोई सिग्नल दिए, हमें देखिए यहाँ पर डिस्टॉर्शन यहाँ पर शो कर रहा था, ठीक है। इसकी 3 नंबर पिन पे ये इनपुट होता है और 1 नंबर पिन से ये आउट होता है। ये सिग्नल जो है 1 नंबर पिन से आउट होता है, जो कि ये कंडेंसर लगा के, कैपेसिटर लगा के, और इसकी इस आईसी की 3 नंबर पिन पे चला जाता है, ठीक है। और इस आईसी की जो 3 नंबर पिन है, उस पे इस आईसी को सिग्नल मिलता है, जो कि हमें इस आईसी पे गलत सिग्नल अभी मिल रहा है, ठीक है। तो अब इस आईसी के पीछे से हमारा कहाँ से सिग्नल आ रहा है हम वो चेक करते हैं पहले। ये आईसी क्योंकि हमारी ठीक होगी, क्योंकि इसका इनपुट पे ही ये सिग्नल गलत आ रहा है, ठीक है। इस आईसी को हम पीछे से देखते हैं, इस आईसी पे सिग्नल हमारा कहाँ से आ रहा है। तो ये देखिए, ये हमारी वो आईसी है, इसकी 3 नंबर पिन पे हमारा सिग्नल गलत आ रहा है। इसको हम देखेंगे, यहाँ पर देखिए ये, ये देखिए यहाँ पर म्यूट के ड्राइवर लगा हुआ है, ट्रांजिस्टर है। तो इससे ये टच होकर और हमारा ये सिग्नल देखिए यहाँ से पेज नंबर 32 को जा रहा है। लेकिन हम उससे पहले क्या काम करेंगे, इस म्यूट ड्राइवर को यहाँ से हटाकर देखते हैं, जो कि हमारा Q1300 नंबर है। इसमें तो यहाँ देखिए, ये जो ट्रांजिस्टर है, ये हमारा ट्रांजिस्टर है, Q1300 नंबर इसका ये रहा। और ये हमारा म्यूट का ट्रांजिस्टर है। तो इसको हम हटा के देखते हैं, या इससे पहले जो इसके बगल में रेजिस्टेंस लगी हुई है, ये हमें चेक करनी पड़ेगी। पहले वो चेक कर लेते हैं, उसके बाद इसको हटा के चेक करता हूँ मैं। तो यहाँ देखिए, ये हमारा म्यूट का ट्रांजिस्टर है Q1300, जो कि इसकी जो 3 नंबर पिन की यहाँ पर पिन से कनेक्ट होके आ रहा है। तो इस ट्रांजिस्टर को हटा के देखता हूँ, या इससे पहले ये रेजिस्टेंस इसके अगल बगल में जो लगी हुई है, इन रेजिस्टेंसों को पहले मैं चेक करके देखता हूँ। तो फ्रेंड्स, हमने इसका टेस्टिंग किया, तो जो हमारी आईसी है उसका जो 3 नंबर पे सिग्नल आ रहा था, वो हमारा इस कैपेसिटर से वहाँ जा रहा था, ठीक है। जो कि इस आईसी की 7 नंबर पिन से आउट होता है, इस आईसी की 7 नंबर पिन से आउट होता है, इस कैपेसिटर से होके इस आईसी पर जाता है, और इस आईसी से होकर इसकी 3 नंबर पिन पे आता है सिग्नल ऑडियो का, ठीक है। तो हमने एक एक करके चेक किया, पहले यहाँ देखा, यहाँ देखा, ठीक है। ये फॉल्ट हमारा जो है, इससे
इसके 5 नंबर पिन पे सिग्नल होता है, तो यहाँ सिग्नल है वो कट आ रहा था, इस पे सही नहीं आ रहा। तो अब इसको चेक किया तो इसके बाद हमारा जो सिग्नल है यहाँ पर आईसी लगी हुई है PCM 1745, PCM 1754 है। इसकी 8 पिन पर नंबर पिन पे वो ऑटोमेटिक हो रहा, हमने इसमें सिग्नल दिया हुआ, तो वहाँ तो आएगा रिसीवर के, तो चेंज करके पड़ेगा। फॉल्ट तो इसमें नहीं मिल पाया ढंग से प्रॉपर, तो ये आईसी हमने चेंज करके देख ली थी। PCM 1754, नंबर इसका 1754, हाँ PCM 1754 चेंज करके देख ली थी, ठीक है, इससे फॉल्ट नहीं गया। इस आईसी को भी हमने चेंज करके देख लिया, 4558 है, और इसको भी अल्टी पल्टी करके देखा तब भी हमारा फॉल्ट सेम था। तो ये कंफर्म हो गया कि हमारी आईसियाँ ओके थी। लेकिन हमने जो इसके इस आईसी के चारों तरफ रेजिस्टेंस चेक करी, तो हमें देखिए यहाँ पर एक रेजिस्टेंस मिली, यहाँ पर 3.9 ओम की रेजिस्टेंस, 3.9 के की रेजिस्टेंस है, जिसकी जगह मैंने 4.7 के की रेजिस्टेंस लगाई है यहाँ पर। तो इसको एक बार चला के हम सिस्टम को चेक करते हैं, शायद फॉल्ट क्लियर हो गया होगा हमारा। इसको भी हमने रिमूव करके देखा था पहले, इसको, और इसको चेंज किया। अब रेजिस्टेंस चेंज करके देखिए, एक बार चालू करके देखते हैं। देखिए साउंड इंक्रीज करने पे डिस्टॉर्शन आ रहा था, देखिए अब नहीं आ रहा है लगता है। तो म्यूज़िक प्ले करके देखता हूँ एक बार इसमें। तो फ्रेंड्स देखिए हमारा सिस्टम क्लियर हो गया, रिपेयर हो गया, ये देखिए, ये हमने देखिए लेफ्ट चैनल पे लगाया हुआ है, ये राइट चैनल हो गया, राइट चैनल में हमारा फॉल्ट था, ठीक है। तो एक बार और मैं दोबारा दिखाया तो यहाँ पर देखिए ये हमारा सिग्नल आने लग गया यहाँ पर ऑटोमेटिक। जो हमारा डिस्टॉर्शन था इस आईसी पे 3 नंबर पिन पे, वो भी नहीं आ रहा, ठीक है। 1 नंबर से हमारा आउट होता है, ऑडियो क्लियर हो रहा है, ठीक है। तो हमारा इस सिस्टम में जो फॉल्ट निकला एक ट्रांजिस्टर का निकला, जो इस सिस्टम में जो फॉल्ट निकला हमारा E05 का, वो इस ट्रांजिस्टर से था, यहाँ पर ट्रांजिस्टर टूटा हुआ था, तो इस चीज़ की जगह हमने 10-15 लगाया। इसकी पिनें देख ली किस तरह से लगाया मैंने, देखिए इसका फ्रंट ऊपर की साइड है, और यहाँ पर हमने सिस्टम लगा दिया है। तो ये हमारी पहली पिन, जो इसकी तीसरी पिन है ट्रांजिस्टर की, ये बेस है, ये कलेक्टर है, और ये एमीटर है, ठीक है। इस तरह से यूज़ किया इसको। और यहाँ पर जो था, यहाँ पर 3.7 के की रेजिस्टेंस लगी हुई थी, जिसकी जगह हमने 4.7 के की रेजिस्टेंस लगाई है, जिसके बाद हमारा ये फॉल्ट क्लियर हो गया है, देखिए। बेस भी चला के देख लेते हैं, कुछ बेस भी चल रहा है, देखिए बेस में भी साउंड है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, और आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।